एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल से शहर की हर खबर पर नजर देखते रहिए। आपका अपना यूट्यूब न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करना ना भूले। देखते रहिए ताजा खबरें आपके मोबाइल पर। अब बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। चांदी के कड़े चोरी का आरोपी गिरफ्तार, न्यायालय ने भेजा जेल। पुलिस ने उसे न्यायालय में पेश किया, जहां से न्यायाधीश ने उसे जेल भेजने का आदेश पारित करके जेल भिजवा दिया। में दीवान जितेंद्र सिंह ने बताया कि कल दिनांक 18 मई 2022 को बूढ़ी देवल पुलिस थाना लाबा हरि सिंह जिला टोंक निवासी रामपाल बगरिया ने शिकायत की थी कि पिछले 15 दिनों से खाने कमाने के लिए अजमेर आया हुआ है तथा 18 मई 2022 को दोपहर 2:30 बजे वह पानी भरने के लिए गया था। उसी दौरान जहां मैं बैठा था वहीं उसके 2022 को परिवादी श्री रामपाल पुत्र स्वर्गीय जगन्नाथ बागरिया उम्र 55 साल निवासी बूढ़ी देवल थाना लामा हरि सिंह जिला टोंक ने उपस्थित थाना होकर एक रिपोर्ट प्रशासन की पेश की कि ये 15 दिन पहले गांव से मजदूरी करने के लिए अजमेर शहर में आया था, जो परिवार सहित फुटपाथ पर सोता था। 18 तारीख को दिन में 2 बजे के आसपास ये पानी लेने के लिए चला गया। पीछे से इस साथ में नसीराबाद नगर पालिका के पार्षदों ने पालिका अध्यक्ष शारदा मित्तलवाल के खिलाफ शुक्रवार को अविश्वास प्रस्ताव की रखी मांग। नसीराबाद नगर पालिका के पार्षदों ने पालिका अध्यक्ष शारदा मित्तलवाल के खिलाफ शुक्रवार को एकत्रित होकर अजमेर जिला कलेक्टर को अविश्वास प्रस्ताव पारित करने की मांग के चलते ज्ञापन सौंपा और पालिका अध्यक्ष शारदा मित्तलवाल पर कई गंभीर आरोप लगाए। जानकारी देते हुए नसीराबाद के पार्षद महावीर टाक ने बताया कि अध्यक्ष द्वारा ना तो साधारण सभा आयोजित करवाई गई, ना ही पार्षदों के विचार जाने जाते हैं और नसीराबाद इनकी इसी हठ धर्मिता के कारण विकास नहीं कर पा रहा है। वहीं पार्षद सरोज बिस्सा ने कहा कि पालिका अध्यक्ष के खिलाफ बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही पार्टियां के पार्षद ने खासा रोष व्यक्त किया। सारे पार्षदगण हम यहाँ उपस्थित हुए हैं। नगरपालिका नसीराबाद के अध्यक्षा के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव का ज्ञापन लेके हमने जिला कलेक्टर महोदय से निवेदन किया और ये ज्ञापन उनको दे दिया है। हम सभी ने मिलकर और उन्होंने अच्छे माहौल में सारी हमारी सबकी समस्याएं सुनी। हमने सारी भलीभांति उनको सारी समस्याओं से अवगत करा दिया है और उनसे निवेदन किया है कि जल्दी से जल्दी इस पर जो भी विधिक कार्रवाई होनी है वो करें। कलेक्टर साहब ने आश्वासन दिया है और हमें आश्वस्त किया है कि इसको अतिशीघ्र जो भी कार्रवाई होगी नियमानुसार वो तुरंत करके प्रभावी कार्रवाई करके सभी को सूचित करेंगे। आप क्या चाहते हो? हम चाहते हैं जल्दी से जल्दी इस पर जो भी नियमानुसार वोटिंग हो वो तुरंत प्रभाव से हो और नए चुनाव जो भी हो, नए अध्यक्ष का जो चुनाव हो विधिवत प्रक्रिया से अपना के जो भी हो। आपका नाम? महावीर टाक। और हम सब कांग्रेस और बीजेपी के सभी पार्षद जो नगर पालिका नसीराबाद से है, हमने सबने मिलकर आज अध्यक्ष के प्रति अविश्वास प्रस्ताव दिया है। कलेक्टर साहब ने हमें आश्वासन दिया है कि जल्द से जल्द इसकी जो भी लीगल कार्यवाही होगी वो जल्द से जल्द पूरी करी जाएगी और इसी आश्वासन के साथ हम निकले हैं कि कलेक्टर सर इसका जल्द से जल्द कार्यवाही करेंगे और कोई उचित समाधान निकालेंगे। सरोज बिस्सा। अजमेर स्मार्ट सिटी के तहत शहर वासियों को मिली एक और सौगात, शहर के स्थानों पर मिलेगी फ्री वाईफाई सेवा। वासियों के लिए स्मार्ट सिटी अजमेर में 6 जगह अलग अलग स्थानों पर फ्री वाईफाई सेवा आरंभ की जा रही है। शहर के ऐसे स्थानों का चयन किया गया जहां पर भीड़ भाड़ अधिक रहती है। कोई भी व्यक्ति अपने स्मार्टफोन, टैबलेट या लैपटॉप पर वाईफाई सेवा का लाभ उठा सकता है। उल्लेखनीय है कि स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहत कई स्थान विकसित किए गए जहां पर प्रतिदिन शहर वासियों के साथ देशी विदेशी पर्यटकों की खासी भीड़ रहती है। अजमेर स्मार्ट सिटी के तहत शहर वासियों को मिली एक और सौगात, शहर के 6 स्थानों पर मिलेगी फ्री वाईफाई सेवा। जी सर। सभी 6 स्थानों पर मुफ्त वाईफाई सेवा को किस तरह से उपयोग में लिया जाएगा, इसके लिए सभी 6 स्थानों पर बोर्ड लगाए गए हैं एवं शहर में भी अन्य स्थानों पर भी बोर्ड लगाए जाएंगे ताकि बहुत ही सिंपल से 3 स्टेप्स में इसका विवरण दिया हुआ है ताकि सभी पब्लिक इसको आसानी से उपयोग में लाया जा सके। जी सर। अजमेर स्मार्ट सिटी ने
एडीए के साथ, अजमेर विकास प्राधिकरण के साथ मिलकर अजमेर शहर में 6 स्थानों पर, जो कि एक तरह से पर्यटन के लिए भी ठीक अच्छी जगह हैं, वहाँ पर मुफ्त वाईफाई सेवा प्रदान की है। ये 6 जगह है आना सागर, लिंक रोड पर पुरानी चौपाटी, जहाँ पर म्यूजिकल फाउंटेन भी चलता है। वरिष्ठ अध्यापक भर्ती परीक्षा 2016 के अभ्यर्थी 19 अप्रैल से लगातार राजस्थान लोक सेवा आयोग के बाहर धरना देकर प्रदर्शन कर रहे हैं। भीख मांगकर अभ्यर्थियों ने किया प्रदर्शन। वरिष्ठ अध्यापक भर्ती परीक्षा 2016 के अभ्यर्थी 19 अप्रैल से लगातार राजस्थान लोक सेवा आयोग के बाहर धरना देकर प्रदर्शन कर रहे हैं। पिछले 4 दिन से आमरण अनशन के साथ साथ बेरोजगार अभ्यर्थी अलग अलग तरीके से प्रदर्शन कर आरपीएससी प्रशासन को जगाने का प्रयास कर रहे हैं। राजस्थान लोक सेवा आयोग के बाहर भीख मांगकर अभ्यर्थियों ने किया अनोखा प्रदर्शन। उसमें है क्या मांगे हैं? वरिष्ठ अध्यापक भर्ती 2016 को लेकर हम 31 दिन से धरने पर बैठे हुए हैं और 4 दिन से हमारा अनशन चल रहा है। और पहले दिन हमने अर्धनग्न प्रदर्शन किया था और फिर एक दिन हमने झाड़ू का प्रदर्शन किया था। आज हमारा ये भीख मांगकर हम आरपीएससी से ये कहते हैं कि हमारी भर्ती को पूरा कीजिए। हम हमारी दिन आज 4-5 साल हो गए भर्ती को, लेकिन अभी तक पूरी नहीं हुई है। हम आर्थिक रूप से दिन दिन कमज़ोर होते जा रहे हैं। इसलिए हमारी यही रिक्वेस्ट है कि आरपीएससी जल्दी से जल्दी हमारी भर्ती को पूरा करे। और कोर्ट के आदेश के बावजूद, सीएम के आदेश के बावजूद भी आरपीएससी काम नहीं कर रही है। आपकी क्या मांगे हैं? वैसे मुख्य मांगे क्या है आपके? मुख्य मांगे हमारी यही है कि हमारी पिकअप लिस्ट रिस्पल और रिजल्ट जारी कर पिकअप लिस्ट निकाल कर हमें जल्दी से जल्दी नियुक्ति दें। आज किस तरीके का प्रदर्शन किया है? आज हमने भीख मांग कर प्रदर्शन किया है। अनशन भी बैठे हैं कोई? अनशन पर 4 दिन से अनशन पर बैठे हैं और उनकी हालत भी दिन दिन नाजुक होती जा रही है। और न तो आरपीएससी से कोई आया है, ना अंदर से कोई हमें बुलाया गया है, ना कोई मेडिकल टीम आई है आज अभी तक। अगर उनके स्वास्थ्य संबंधी कोई समस्या होती है तो उसकी जिम्मेवार आरपीएससी और सरकार होगी। जो अनशन पे हैं वो विकलांग हैं अनशन पे। आपका नाम बताइए। मेरा नाम गोपीचंद पारिक। सम्राट पृथ्वीराज चौहान जयंती के अवसर पर शुक्रवार से चंद्रवरदाई नगर स्थित हॉकी प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। इस प्रतियोगिता में राज्य भर से पुरुष व महिला वर्ग की 12 टीमें भाग ले रही है। 3 दिवसीय हॉकी प्रतियोगिता का अंतिम मुकाबला 22 मई को खेला जाएगा। सम्राट पृथ्वीराज चौहान जयंती के अवसर पर शुक्रवार से चंद्रवरदाई नगर स्थित हॉकी स्टेडियम में राज्य स्तरीय हॉकी प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। इस प्रतियोगिता में राज्य भर से पुरुष व महिला वर्ग की 12 टीमें भाग ले रही है। 3 दिवसीय हॉकी प्रतियोगिता का अंतिम मुकाबला 12 मई। आप खड़े जाइए, बोलने की जरूरत नहीं। आज हमारे मंच पर श्री कमल प्रकाश जी, श्री पृथ्वीराज चौहान जयंती समारोह समिति के कर्तव्य धरता है। हमारे यहाँ कोई पद पोस्ट तो है नहीं, उसमें प्रमुख कार्यकर्ता कह सकते हैं। सब कार्यकर्ता है, उनमें प्रमुख ही है। जैसे कमल जी यहाँ आने के बाद मुझे पता लगा कि देवेंद्र जी राजनीतिक हॉकी खेलते खेलते वास्तव में हॉकी संघ के भी पदाधिकारी हो गए हैं। तो ऐसे मेरे बहुत नहीं कार्यकर्ता देवेंद्र जी, नंदू सर खेल के अजमेर में आज एक केंद्र बिंदु हैं, और मेरे बहुत सारे मित्र विनीत तोरिया जी, इस सारे आयोजन में मेहनत और परिश्रम करने वाले मुकेश जी, श्याम जी और आप सब खिलाड़ी मित्रों को भी मैं दरअसल एक लंबे अरसे बाद इस खेल नगर में क्रिश्चियनगंज थाना क्षेत्र में कॉलोनी में घूम रही महिला मोटरसाइकिल सवार 2 युवक चेन तोड़कर ले गए। पुलिस कर रही है मामले की जांच। में कॉलोनी में घूम रही महिला मोटरसाइकिल पर सवार 2 युवक ने आकर चेन तोड़कर ले गए। पुलिस कर रही है मामले की जांच। जी आंटी बताएं क्या हुआ? मैं शॉप पे गई थी, जो सामान ले रही थी, ऐसा एकदम से पीछे से आया कोई लड़का और
पीछे से मेरे चैन खींच के और भाग्य, मैं पीछे भागती जब तक तो दूसरी मोटरसाइकिल पे बैठ के सीधा चले गए। किस वक्त की बात है ये? 7:15 साढ़े सात टाइम बता दिया। कहाँ गए थे आप? 2 लड़के थे, एक तो यहाँ एक बाइक पे था और एक पैदल। हाँ, वहाँ पे चैन तोड़ के बाइक पे बैठ के और सीधा भाग। घर से कितनी दूरी पे हुआ है ये वारदात? जाती वाली जो दिख रही है, परचूनी का सामान लेने गए? मनोरथ किराना स्टोर है। ठीक है, थाने में रिपोर्ट दे रहे हैं आप? जी हाँ, करवाई हुई है। कितने तोला की चेन थी आपकी? 2.5-3 तोले की। तो ठीक, चोट वगैरह भी लगी आपको? नहीं, चोट तो नहीं लगी। पीछे भागे थे आप? पीछे से और कट की आवाज ऐसा आई थी जो पीछे भागे थे फिर आप? जी, भागी मैं बहुत देर, पूरे घर वहाँ तक भागी। मोटरसाइकिल पे आए थे वो? जी हाँ। ठीक है, आपका नाम बता दें। सुमन माथुर। कौन सा इलाका है? एडीए मानसून के बाद शुरू होगा पुष्कर सरोवर के स्टॉर्म ड्रेनेज वाटर प्रोजेक्ट का काम। सीएम ने बजट में की थी प्रथम चरण के कार्य के लिए 11 करोड़ रुपए की घोषणा। एडीए मानसून के बाद शुरू करेगा पुष्कर सरोवर के स्टॉर्म ड्रेनेज वाटर प्रोजेक्ट का काम। सीएम ने बजट में की थी प्रथम चरण के कार्य के लिए 11 करोड़ रुपए की घोषणा। पुष्कर सरोवर में बारिश के साथ सालों से जाने वाले गंदे पानी की रोकथाम व बहुप्रतीक्षित सीवरेज समस्या के समाधान के लिए उच्च स्तरीय कवायद शुरू हो गई है। मुख्यमंत्री द्वारा स्टॉर्म ड्रेनेज वाटर प्रोजेक्ट के पहले चरण के लिए 11 करोड़ रुपए के कार्यों की क्रियान्विति के लिए सरकार ने कार्यकारी एजेंसी के रूप में अजमेर विकास प्राधिकरण को जिम्मेदारी सौंपी है। पुष्कर सरोवर आदि अनादि सरोवर है जहाँ श्रद्धालु आस्था की डुबकी लगाने के लिए आते हैं, तो लेकिन उन्हें दुख होता है कि पुष्कर सरोवर में बरसाती पानी के साथ सीवरेज का गंदा पानी चला जाता है। तो जो स्नानार्थी यात्री आते हैं या पूजा करने वाले या श्राद्ध करने वाले आते हैं, उनकी आस्था को भारी ठेस पहुँचती है। तो ये जो समस्या वर्षों से बनी हुई है, इसके लिए समय समय पर यहाँ के तीर्थ पुरोहितों ने, सामाजिक कार्यकर्ताओं ने और जननेताओं ने मांगे उठाई है, पर लेकिन इसे गंभीरता से लिया पिछले दिनों हमारे जैसे कार्यकर्ता और पूर्व शिक्षा राज्य मंत्री। यातायात विभाग द्वारा अभियान चालू किया गया। बिना हेलमेट, बिना सीट बेल्ट के गाड़ी चलाने वाले और शराब पीकर गाड़ी चलाने वाले पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। यातायात विभाग द्वारा अभियान चालू किया गया। बिना हेलमेट द्वारा और बिना सीट बेल्ट के गाड़ी चलाने वाले और शराब पीकर गाड़ी चलाने वालों के पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। अभियान शुरू किया जा रहा है। हेडक्वार्टर से प्राप्त निर्देशों के आधार पर समय समय पर अभियान चलाते रहते हैं यातायात के। उसी की अनुपालना में एक अभियान कल से चलाया जा रहा है, जो ओवर स्पीड, बिना हेलमेट सवारी और जो शराब पीकर वाहन चला रहे हैं उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। किस तरीके की कार्रवाई रहेगी ये मुख्यतः कार्रवाई हाईवे पे रहेगी, जिसे ओवर स्पीड के चालान और जो MV एक्ट के 185 कार्रवाई है वो हाईवे पे की जाएंगी, जिसमें हमारे इंटरसेप्टर, हमारा जाब्ता हाईवे पे मौजूद रहेगा टोल के आसपास, और सिटी के अंदर जो बिना हेलमेट के जो वाहन चला रहे हैं उनके खिलाफ कार्रवाई। लगभग कितना जाब्ता और कितनी मशीनें हाईवे पर लगाई जाएंगी इसको लेकर? हम इसमें 4 इंटरसेप्टर लगा रहे हैं हाईवे पे, जो ओवर स्पीड के चालान के लिए है। उसका एक तो ये फ़ायदा रहेगा कि लोग जब मशीनों को देखेंगे या गाड़ियों को देखेंगे तो स्पीड भी कम रहेगी, दुर्घटना की संभावना भी कम रहेगी, और जो ओवर स्पीड से गाड़ी चलाएगी उसके खिलाफ चालान की कार्रवाई की जाएगी। और कितने दिन तक चलेगा ये? 21 से 28 तक अभियान जारी। कारण क्या है सर इस अभियान को मुख्य चलाने का? नहीं, यातायात में लोगों में जागरूकता बढ़ाने के लिए या दुर्घटना रोकने के लिए समय समय पर अभियान चलाते रहते हैं, और हर 10 दिन से या 5 दिन से नए अभियान चला रहे हैं हम, और जो भी हेडक्वार्टर से आदेश आते हैं उनकी पालना में। और दूसरे हम हमारे 100 मोटो भी इस तरह अभियान चलाते हैं ताकि लोगों में एक संदेश भी जाए, और चालानी कार्रवाई तो हम इसमें कर ही रहे हैं, लेकिन मूल उद्देश्य हमारा यही है कि लोगों को समझाए, इसके द्वारा उनको ये बताया जाए कि जीवन अनमोल है और बिना हेलमेट के नहीं चलाएं या बिना सीट बेल्ट की गाड़ी नहीं चलाएं या शराब पीकर वाहन नहीं चलाएं। नियमित खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस, आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल को भी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा, तब तक के लिए इजाजत। मिलते हैं ताजा खबरों के साथ।